Okay, so we are doing some operations. First of all, let's do some basic operations. Let's say we have, again, whenever you open your notebook, you'll have to make sure aap bar bar isko run karo, because file fir se khula hai. So you'll have to import it again, otherwise kaam nahi karega. Apne file mein make sure you do this. Ab fir se kaam start karte hain. Let's say we have an array 1, which will be equal to np.array 1, 2, 3, 4, 5, 6, and we have one more array 2. This is np.array, and this has items 4 to 9. Now what you can do is you can easily do this arr1 minus arr2. Can anyone tell me kya hoga? So basically element wise subtraction ho jayega, because same result isliye aa raha, because you can see minus karne pe hamesha -3 hi aa raha hai, right? Samajh mein aaya? Similarly, if I would like to do this, array 1 multiplied by array 2, what would happen? Element wise multiplication, right? ये हमने लास्ट क्लास में भी किया था जब हम वो zip वाला काम कर रहे थे, right? So you can easily see when you provide two numpy arrays, you can easily perform mathematical operations on top of them, okay? You can also do this arr 1 multiplied by 2. Can you tell me इससे क्या होगा? So every item will be multiplied by 2. Mathematically इस operation को क्या बोलते हैं? Anyone? स्केलर मल्टीप्लीकेशन. लाइक आपका एक वेक्टर है, उसको आपने एक स्केलर से मल्टीप्लाई किया, उसी डायरेक्शन में आपका वेक्टर और बड़ा हो गया. ऊपर वाला क्या था फिर? अगर ये स्केलर मल्टीप्लीकेशन था, इसके ऊपर वाला क्या था? वेक्टर मल्टीप्लीकेशन. देर वर टू वेक्टर्स और आपने उन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई किया. पॉइंट समझ में आया? थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है? ओके, सो नाउ नेक्स्ट लेट्स डू दिस. या this one is interesting. Can you tell me iska answer kya aayega? Array 2 greater than 3. Iska answer kya aa sakta hai? Jahan jahan pe condition satisfy hoga wahan pe, aur jahan jahan pe nahi, actually sabhi upar hai kyunki 4 se start ho raha hai, right? Samajh mein aa raha hai? Can you see kitna comfortable hai ye? आप एक एरे उठाओ, उसके ऊपर आप कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करो और तुरंत आपको आंसर्स मिल रहे हैं, राइट? याद है, क्लियर है? ओके, नेक्स्ट इज, सो डू यू रिमेंबर डॉट प्रोडक्ट इन मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन? मैट्रिक्स में डॉट प्रोडक्ट पढ़ते थे, याद है कैसे होता था? कुछ याद है? मैट्रिक्स में डॉट प्रोडक्ट होता था एक, नहीं याद है? स्क्रीन पर देखो, there is a array 3, and this is equal to np dot a range, और इसमें है आपका 6 items जिसको आप रीशेप कर रहे हो 2, 2, 3, and there is one more array that is equal to np dot a range A range 6 to 12, and this you are reshaping into 3, 2, right? What you can do is you can do this arr3 dot function arr4. What this will do is this will do this. Any explanations? क्या हुआ? 2x3 matrix को आप जब 3x2 matrix से आप dot multiply करते हो या dot वाला operation perform करते हो, क्या होता है? If you remember, 2x3 को आप जब 3x2 से multiply करोगे, first of all it will check कि ये सही है कि नहीं.
राइट right? अगर ये सही है तो इस ऑर्डर का आपका क्या बन जाएगा, नया मैट्रिक्स। सो इफ यू रिमेम्बर होता क्या था, 2 3 2 3 3 2 3 2, व्हाट इट विल डू इज 2 multiplied by 3 3 multiplied by 2, दैट विल बी द फर्स्ट नंबर, देन 2 multiplied by 2 3 multiplied by 2, दिस विल बी द सेकेंड नंबर। ऐसे होता था ना, सो यू कैन इजिली डू डॉट मल्टीप्लीकेशन इन नंपाई। गिवन दैट क्या होना चाहिए, ये हो पाएगा क्या, ए आर आर वन याद है, ये पॉसिबल है, इज इट पॉसिबल, हाँ या ना। एक्चुअली ए आर आर टू लिख दिया ना इसलिए हो गया, ए आर आर थ्री लिखना चाहता था मैं, ए आर आर वन डॉट ए आर आर थ्री होगा नहीं, दिस टाइम इट विल थ्रो एन एरर बिकॉज आपका जो ऑर्डर है वो अलग अलग है और वो मैच नहीं किया, बेसिकली ये वाला क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हुआ। यहां तक ठीक है, डॉट प्रोडक्ट करके देख लिया, ओके। नेक्स्ट इज ओके या दिस वन, फिर से एक बार देखो, ए आर आर फोर इज दिस, दिस इज ए आर आर फोर, व्हाट यू कैन डू इज यू कैन डू दिस ए आर आर फोर डॉट मैक्स, एनी वन इसका आंसर क्या आएगा, द मैक्सिमम ए आर आर फोर डॉट मेन विल गिव यू मिनिमम, सिंपल है ना, राइट। इनफैक्ट आप ये भी कर सकते हो, ए आर आर फोर एक बार फिर से देखो, ए आर आर फोर ये है, व्हाट यू कैन डू इज यू कैन डू दिस ए आर आर फोर डॉट मिन एक्स इज इक्वल टू जीरो, कैन यू टेल मी एनी वन ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे आंसर क्या आएगा, समझ में आया। व्हेन यू डू एक्स इज इक्वल टू जीरो तो आप बोल रहे हो मेरे को कॉलम वाइज बताओ मैक्सिमम कौन है, कितने कॉलम्स थे, दो, तो दो मैक्सिमम कितने आए, दो। अगर मुझे रो वाइज निकालना होगा तो आई विल राइट ए आर आर फोर डॉट मिन और एक्स इज इक्वल टू वन, इस बार कितने आएंगे, हर रो का मैक्सिमम आ जाएगा, देख लो कितना कंफर्ट मिल रहा है आपको उसके साथ यू नो क्वेश्चंस करने का, आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हो आपको तुरंत आंसर मिल रहा है। सेम गोज विथ दिस पर्टिकुलर थिंग ए आर आर फोर डॉट सम, एनी गेसेस क्या होगा इससे, इट विल कैलकुलेट द सम, एंड इफ आई डू दिस ए आर आर फोर डॉट सम और अंदर में भेज दू एक्सेस इक्वल टू जीरो तो क्या होगा, कितने नंबर्स आएंगे अभी, कॉलम वाइज सम आ गया, अगर मैं एक्सेस इक्वल टू वन करता तो रो वाइज सम आता और तीन होता। सिमिलरली यू कैन ऑल्सो डू दिस ए आर आर फोर डॉट मीन, क्या करेगा पूरे के पूरे डेटा सेट का मीन कैलकुलेट कर देगा, एंड आई कैन आई गेस आपको समझ में आ रहा होगा कि यहां पे भी आप एक्सेस भेज सकते हो, सो एक्सेस वाइज मीन कैलकुलेट कर देगा, राइट। यू कैन ऑल्सो डू दिस ए आर आर फोर डॉट मीडियन, ओके मीडियन फंक्शन नहीं है, ओके मीडियन नहीं है, लीव इट, ए आर आर फोर डॉट एसटीडी, एसटीडी पता है क्या होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन, ये पूरे के पूरे डेटा का है, अगेन इफ यू वॉन्ट यू कैन डू इट ऑन बोथ कॉलम्स एंड रोज, ठीक है। सो यू हैव गॉट अ लॉट ऑफ बिल्ट इन फंक्शंस, मैथमेटिकल फंक्शंस, नॉट ओनली दीज यू कैन ऑल्सो डू दिस ए आर आर फोर डॉट साइन, ये भी आपका चलेगा, जस्ट वन सेकेंड, ए आर आर वन डॉट साइन, ओके ओके ओके, माई मिस्टेक सॉरी, वॉट यू नीड टू डू इज यू हैव टू एक्सेस इट लाइक दिस ए आर आर फोर, दैट वॉज द मिस्टेक। मीडियन भी आई गेस अवेलेबल है, एनपी डॉट मीडियन एंड यू हैव टू सेंड ए आर आर फोर, यस। किसी को डाउट आ रहा है कि दो अलग अलग तरीके से फंक्शंस को क्यों कॉल कर रहे हैं, आ रहा है, इट्स बिकॉज ये आप जितने भी फंक्शंस यूज कर रहे हो जो ये वाले हैं,
अगेन इसमें मेरे को कितने लोगों को ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आता है ना. कैन यू टेल मी इफ यू क्रिएट अ क्लास जिसमें अलग अलग फंक्शंस हैं, उन फंक्शंस को एक्सेस करने के लिए आपको क्या क्रिएट करना पड़ता है? ऑब्जेक्ट, राइट? बट कैन यू क्रिएट अ फंक्शन जो विदाउट ऑब्जेक्ट भी एक्सेसिबल है? राइट right? आपका आंसर मिल गया. np.array या np.sign ये कैसा फंक्शन हुआ? क्योंकि इसको एक्सेस करने के लिए यू डोंट नीड एन ऑब्जेक्ट. बट जहां जहां पर मैं लिख रहा हूं array 4 डॉट, वो फंक्शंस कैसे हैं? वो नॉर्मल क्लास के फंक्शंस हैं. सो कौन सा फंक्शन स्टैटिक है, कौन सा नॉन स्टैटिक है, ये तो करते करते समझ में आएगा. इवन मैं मिस्टेक कर रहा हूं तो मिस्टेक होगा, बट पॉइंट समझ में आया. ये अलग अलग सिंटेक्स क्यों है? जिनको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग नहीं आता, लीव इट, कोई बात नहीं, गलती करते करते सीख जाओगे. ठीक है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग नहीं सीखोगे, यही सीखोगे. ये समझ में आ गया? सो देर आर सर्टेन फंक्शंस विच आर अवेलेबल एज स्टैटिक फंक्शन. जैसे कि एक और आपका हो गया np.exp. ये क्या हुआ? एक्सपोनेंट. सो log है और बहुत सारे tan, cos, सारे फंक्शन अवेलेबल है. सारे करने का पॉइंट नहीं है. द पॉइंट इज दिस, दैट वंस यू हैव अ numpy अरे, नाउ numpy गिव्स यू दिस फैसिलिटी दैट यू कैन डू अ लॉट ऑफ functions विदाउट राइटिंग एनी न्यू कोड बिकॉज functions अवेलेबल है. पॉइंट समझ में आया? कब किसका जरूरत पड़ेगा, nobody knows. सो बस देख के रख लो, याद हम ऐसे भी नहीं कर सकते. ठीक है, गूगल इज आवर फ्रेंड. यहां तक क्लियर है? गाइज, वो जो बीच में एरर आया था उसका कंफ्यूजन समझ में आ गया? किसी को प्रॉब्लम? ओके. इनफैक्ट या उधर लिखा भी हुआ है, यूनिवर्सल फंक्शन बोल के मैंने लिखा था, जहां पे आप एनपी डॉट वाले सिंटेक्स एक्सेस करते हो और कुछ आपके यूनरी ऑपरेशन है जो आप ऑब्जेक्ट वाले सिंटेक्स एक्सेस करते हो. ठीक है, पीपीटी कभी गलत होता ही नहीं, क्योंकि पीपीटी बनाते टाइम आदमी बहुत समझदार हो जाता है, क्योंकि उसके पास गूगल रहता है. नेक्स्ट इज कन्वर्टिंग टाइप्स. हमने ऑलरेडी देखा था, मेरे पास एक इंटीजर एरे था, मैंने एस टाइप करके फ्लोट दिया, पूरा का पूरा एरे का हर आइटम क्या बन गया था? फ्लोट. तो आई गेस ये करने का जरूरत नहीं है. नेक्स्ट भी हमने देख लिया, मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन.